लोकसभा चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी ने अपना नया चुनावी कैंपेन लॉन्च कर दिया। इसका स्लोगन है जेल का जवाब वोट से। आपके कैंपेन वाली तस्वीर सामने आई है जिसमें दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को सलाखों के पीछे दिखाया गया है और इस तस्वीर के नीचे लिखा है जेल का जवाब वोट से। नया कैंपेन लॉन्च करने के मौके पर आम आदमी पार्टी के सांसद संदीप पाठक ने कहा कि आज अरविंद केजरीवाल जेल में है लेकिन उन्होंने अपनी जिम्मेवारी ईमानदारी से निभाई है। अब जिम्मेवारी हम पर है, दिल्ली के 2 करोड़ लोगों पर है जिनके लिए अरविंद केजरीवाल ने सब कुछ दांव पर लगा दिया। दिल्ली के लोगों के लिए अपना संघर्ष कभी नहीं रोका। दिल्ली में शुरू हुई ईमानदार राजनीति को खत्म करने की साजिशें चल रही हैं, लेकिन अगर दिल्ली में ऐसी राजनीति को जन्म दिया है तो इसकी रक्षा करना दिल्ली की जिम्मेवारी है। पूरी दुनिया हमारी ओर देख रही है, हमें अपनी जिम्मेवारियां निभानी होगी। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को ईडी ने दिल्ली शराब घोटाला मामले में 21 मार्च 2024 को गिरफ्तार किया था। इसके बाद ईडी ने 22 मार्च को उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया। राउज एवेन्यू कोर्ट ने उन्हें 2 बार ईडी कस्टडी में भेजा। दिल्ली के सीएम की जमानत याचिका पर तीसरी बार सुनवाई के दौरान कोर्ट ने उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया। 15 अप्रैल को सीएम अरविंद केजरीवाल की न्यायिक हिरासत समाप्त होगी। उनकी राउज एवेन्यू कोर्ट में इस मसले पर सुनवाई भी होनी है। इससे पहले अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जमानत पाने के लिए याचिका दायर की थी, लेकिन दोनों जगह से उन्हें निराशा हाथ लगी। आम आदमी पार्टी का लोकसभा चुनाव स्लोगन लॉन्च होने से पहले पार्टी के सांसद संजय सिंह ने भारतीय जनता पार्टी पर गंभीर आरोप लगाए थे। उन्होंने कहा था कि केंद्र सरकार और बीजेपी ने सुनियोजित तरीके से लाखों करोड़ का भ्रष्टाचार किया है। यह भ्रष्टाचार इलेक्ट्रोल बॉन्ड की आड़ में किया। नियमों में बदलाव कर निजी कंपनियों को हजारों करोड़ रुपए की छूट दी, इसके बदले कंपनियों को ठेका दिया। इसके अलावा उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का आभार जताया कि उन्होंने सारा का सारा डाटा देश की जनता के सामने लाकर रख दिया। ताज़ा अपडेट्स और बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें आज प्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें।